मुंशियारी में 16 घंटे से अधिक बिजली सेवा रही बाधित, लोग रहे परेशान। मुंशियारी में 3,000 से अधिक आबादी को विद्युत सेवा देने वाले 11 केवी लाइन के पैनलों में सोमवार शाम आग लगने के कारण 16 घंटों से अधिक समय तक क्षेत्र में विद्युत सेवा पूरी तरह से बाधित रही, जिससे लोगों की मुश्किलें बढ़ गई। विद्युत कर्मियों के द्वारा घंटों की कड़ी मशक्कत के बाद विद्युत सेवा को सुचारू किया गया, जिससे हजारों की आबादी को राहत मिली। विद्युत विभाग मुंशियारी के उपखंड अधिकारी गिरीश आर्या ने बताया कि 11 केवी की लाइन में फॉल्ट आने से पैनलों में आग लग गई थी, जिसे ठीक करने के बाद विद्युत सेवा को बहाल कर दिया गया है। आईटीबीपी के द्वारा चीन सीमा से सटे गांवों के लिए वॉलीबॉल कैरम प्रतियोगिता का हुआ आयोजन। पालिका अध्यक्ष राजेश्वरी देवी ने किया उद्घाटन। सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत आईटीबीपी 7वीं वाहिनी मिर्थी के द्वारा चीन सीमा से सटे गरब्यांग व गुंजी की 4 टीमों के लिए आयोजित वॉलीबॉल कैरम प्रतियोगिता का उद्घाटन पालिका अध्यक्ष राजेश्वरी देवी सेनानी परमेंद्र सिंह के द्वारा जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम में किया गया। पहला मुकाबला गुंजी और गरब्यांग की दोनों टीमों के बीच मैच में गरब्यांग विजेता रही। कैरम में गुंजी के सुंदर सिंह व हरीश सिंह ने अपने मुकाबले जीते। कमेंट्री निरीक्षक हेमंत सिंह के द्वारा की गई निर्णायक की भूमिका सुरेंद्र सिंह जीवन सिंह ने निभाई। इस दौरान उप सेनानी शेर सिंह, सहायक सेनानी मोहन हियाकी, गुंजी प्रधान सुरेश गुंजियाल, गरब्यांग प्रधान ब्रजेश गरब्याल, प्रियंका गुंजियाल, सुंदर दरियाल, सरपंच सतीश गरब्याल, कृष्ण गरब्याल आदि मौजूद रहे। ये आईटी विभाग का अच्छा प्रयास है। ये जो आप लोग खेल बच्चों को खेलते हुए देख रहे हैं, ये कोई गरीब में काम करते हैं, कोई लोकल उसमें काम करते हैं, सब अपने अपने रोजगार में लगे, लेकिन इससे उनको एक मौका मिल गया खेलने का। और विशुद्ध गांव के बच्चे हैं जो गांव में अपना काम कर रहे हैं, गांव में बैठे हैं, लेकिन आज खेल का मौका मिला, सब लोग यहाँ आके खेल रहे हैं। और आप देखिए रहो इनके खेल में काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ है। यदि ऐसे कंपटीशन समय समय पर रखे जाएंगे तो निश्चित तौर से स्थानीय लोगों को खेलने का अच्छा मौका मिलेगा। नगर में 6 दिनों से वन वे व्यवस्था बाधित होने पर व्यापारियों ने जताई नाराजगी। राहत देने की प्रशासन से की मांग। धारचूला नगर में मल्ली बाजार में चल रहे निर्माण कार्य के चलते पिछले 6 दिनों से नगर की वन वे व्यवस्था पूरी तरह से बाधित है, जिसको लेकर मल्ली बाजार घड़धार के व्यापारियों ने नाराजगी जताते हुए कहा कि निर्माण कार्य आवश्यक है, पर प्रशासन को वन वे व्यवस्था को सुचारू रखना चाहिए, जिससे मल्ली बाजार व घड़धार के व्यापारियों को राहत मिल सके। उन्होंने कहा कि 6 दिनों से वन वे व्यवस्था बाधित होने से व्यापार बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। असर पड़ा हुआ है। ये काम चल रहा है तो रोड खुला रखिए, आप दिन भर रोड खुला रखिए और रात को पत्थर तोड़ के डालिए। और हमारे व्यापार पर इससे बहुत ज्यादा असर पड़ा हुआ है। जहां पर हम एक दिन में 100 रुपए का काम करते थे, वहां पर हम 10 रुपए से भी नीचे पहुंच चुके हैं। तो व्यापार में काफ़ी अच्छा खासा असर पड़ रहा है, क्योंकि मल्ली बाजार पूरी तरीके से ठप है, गाड़ियों का आना जाना बंद है और जो पैदल मार्ग है वो भी बंद है। तो मैं सरकार से ये चाहूँगा कि कम से कम वहाँ पे जो ये बोल्डर तोड़ने के बाद जो पत्थर गिर रहा है उसे उठाकर एक कैंपर में डाल के या फिर ट्रक में डाल के कहीं एक अपना जो डंपिंग जोन होता है, डंपिंग जोन में उसे डालें, और ताकि जो पैदल यात्री है वो चल सकें और मल्ली बाजार सुचारू रूप से चालू हो सके। एसएसबी के द्वारा ग्राम पंचायतों व विद्यालयों को कोठी में वितरित किए गए चिकित्सा उपकरण। 11वीं वाहिनी एसएसबी डीडीहाट के द्वारा नागरिक कल्याण कार्यक्रम के तहत सीमा चौकी गोठी में सहायक कमांडेंट डॉक्टर नवनीत गिल के नेतृत्व में सीमावर्ती स्कूल व पंचायत प्रतिनिधियों को चिकित्सा उपकरण वितरित किए गए, जिसमें राजकीय बालिका इंटर कॉलेज धारचूला को फर्स्ट एड बॉक्स वेटिंग मशीन, धारचूला देहात पंचायत को स्ट्रेचर बीपी मशीन व जूनियर हाई स्कूल दुख्तू को फर्स्ट एड बॉक्स वेटिंग मशीन, पंचायत कालिका को स्ट्रेचर, उच्च माध्यमिक विद्यालय छारछुम को फर्स्ट एड बॉक्स वेटिंग मशीन व सीपू पंचायत को स्ट्रेचर और बीपी मशीन का वितरण किया गया। इस दौरान निरीक्षक चामू सिंह दोसात, निरीक्षक महिला बरखा निरंकारी, उप निरीक्षक कुमारी भावना, प्रधान शांति देवी, राधा देवी, माया देवी, प्रधानाचार्य मंजू आदि मौजूद रहे। प्राथमिक विद्यालय बजानी में स्वास्थ्य शिविर का हुआ आयोजन। निःशुल्क दवा की गई वितरित। प्राथमिक विद्यालय बजानी में निःशुल्क होम्योपैथिक स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें विद्यालय के छात्र छात्राओं के साथ ग्रामीणों का स्वास्थ्य परीक्षण कर होम्योपैथिक दवा निःशुल्क वितरित की गई। ग्रामीणों की बीपी व आरबीएस की जांच की गई। डॉक्टर गायत्री पांडे द्वारा ग्रामीणों एवं छात्र छात्राओं को योग, जीवन शैली एवं ऋतु परिवर्तन के अनुसार खान पान एवं रहन सहन के तरीकों की जानकारी दी गई। इस दौरान प्रमोद सेमवाल व बहुउद्देशीय
कर्मी तेज बिष्ट, आशा कार्यकर्ती विमला देवी उपस्थित रहे। उक्त शिविर में विद्यालय के प्रधानाध्यापक देव सिंह मेहता, शिक्षक भुवन चंद्र पैतोला, पुष्पा पेरमाल, मीना गर्ब्याल, भोजन माता पार्वती देवी द्वारा सहयोग प्रदान किया गया। एसएसबी के द्वारा जोलजीबी इंटर कॉलेज में आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत कार्यक्रम किया गया आयोजित। इंटर कॉलेज जोलजीबी में सशस्त्र सीमा बल द्वारा आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत कार्यक्रम आयोजित किया गया। मुख्य अतिथि प्रशांत कुमार मिश्रा, उप कमांडेंट 55वीं वाहिनी सशस्त्र सीमा बल पिथौरागढ़ के द्वारा भारतीय संविधान में निहित मौलिक कर्तव्यों के बारे में विद्यार्थियों को जानकारी देते हुए अनुच्छेद 51A में निहित मौलिक कर्तव्यों की आवश्यकता, प्रकृति, महत्व तथा मौलिक अधिकारों के विषय में गहनता से विद्यार्थियों तथा क्षेत्रवासियों को अवगत कराया गया। साथ ही इन कर्तव्यों का पालन करने का आह्वान किया। कार्यक्रम से विद्यार्थियों को संवैधानिक पहलुओं को गहनता से समझने का अवसर मिला। इस दौरान प्रशांत भारद्वाज, सहायक कमांडेंट MR लोहिया, सत्येंद्र सिंह, सुशील कुमार यादव, प्रमोद कुमार सहित छात्र, अभिभावक आदि मौजूद रहे। खोतिला में बेनाम भूमि में निवास करने वाले आपदा पीड़ितों ने की विस्थापन की मांग। 9 सितंबर 2022 की देर रात नेपाल में बादल फटने से भारी मलबा आ जाने से काली नदी का जल प्रवाह पूरी तरह से घंटों के लिए बंद हो गया था, जिससे खोतिला क्षेत्र के दर्जनों परिवार के आवासीय भवन बाढ़ में डूब जाने से सभी परिवार बेघर हो गए थे। जवाहर सिंह नबियाल स्टेडियम के राहत शिविर में रह रहे खोतिला के बेनाम भूमि में भवन जमींदोज हो चुके पीड़ितों ने शासन प्रशासन से विस्थापन देने की मांग की है। मांग तो यही है कि क्या बोलते हैं, वो जो 9 सितंबर को जो आपदा आई थी सर, उसमें हमारे पूरा मकान पूरा तहस नहस हो गया। उसमें कुछ रहने लायक कुछ बचा ही नहीं है। और वहाँ से अभी प्रशासन कहती है कि मतलब प्रूफ लाओ, ये लाओ, 10 साल का ये लाओ। अब हमारे पूर्वजों ने, पापा लोगों ने बनाया था मकान, हमें तो पता नहीं था वो बेनाम में है बोल के। अब अभी हमसे कह रहे हैं कि 10 साल का प्रूफ लाओ। 10 साल का तो हम, घर की स्थिति ऐसी थी, हम 10 साल का प्रूफ नहीं ला पा रहे। लेकिन 7-8 साल का प्रूफ होने के बावजूद भी हमारी प्रशासन कुछ सुनवाई नहीं कर रहे। और क्या बोलते हैं, हमारी मांग ये है कि सर हम कहाँ जाएंगे सर, गरीब आदमी है, हमारा भी विस्थापन होना चाहिए कहीं ना कहीं। जहाँ इन औरों का विस्थापन होगा हमें भी वहाँ विस्थापन छत मिलना चाहिए सर। छोटे छोटे बच्चे सर कहाँ लेके जाएंगे हम सब। हमारी यही मांग है सरकार से कि हमारे भी कुछ ना कुछ विस्थापन कहीं कुछ होना चाहिए।